मैं हूं नफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई। दोस्तों, अच्छी सेहत के लिए हमारा खान पान सही होना ज़रूरी है। कई बार हम उचित डाइट तो लेते हैं, लेकिन उसके बाद भी हमारी सेहत बेहतर नहीं हो पाती। और जानते हैं इसके पीछे आखिर वजह क्या होती है? दरअसल होता ये है कि कई बार हम खाना बनाते वक्त कुछ ऐसी छोटी बड़ी गलतियां कर बैठते हैं जिनका अंदाज़ा अक्सर हम नहीं लगा पाते। अमूमन हमारे और आपके घरों में होता है ना कि अगर हम आटा गूंद के रोटी बनाते हैं और आटा बच जाता है तो हम उसे फ्रिज में रख देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि वही बचा हुआ आटा हमारी सेहत के लिए जहर है? जी हाँ, अगर आप भी बासी आटे से रोटी बनाकर खाती हैं तो सावधान हो जाएं। विशेषज्ञों की माने तो आटा भिगोते ही तुरंत उसका इस्तेमाल कर लेना चाहिए, वरना उसमें कई ऐसे रासायनिक बदलाव आते हैं जो सेहत के लिए बहुत हानिकारक माने जाते हैं। आटे को गूंथ कर फ्रिज में रखने से फ्रिज की हानिकारक किरणें उसमें प्रवेश कर जाती हैं और उसे खराब कर देती हैं। जब इस तरह के आटे से रोटी बनाकर खाई जाती है तो बीमारियों का होना स्वाभाविक है। इससे गैस की समस्या तो होती ही है, साथ ही शरीर भी कमज़ोर होता है और रोटी खाने का फ़ायदा हमारे शरीर को नहीं मिलता। आयुर्वेद में भी स्पष्ट रूप से कहा गया है कि फ्रिज में आटा गूंथ कर नहीं रखना चाहिए। साथ ही बासी आटे की रोटी का स्वाद ताज़े गुथे आटे की रोटी जैसा नहीं होता। ये बात तो तय है कि हम सभी कई सालों से बचे आटे की रोटी खा रहे हैं, पर उम्मीद करते हैं इस बारे में जानकारी लेने के बाद आप अपनी इस आदत को बदलने की कोशिश ज़रूर करेंगे। और कोशिश करनी भी चाहिए, क्योंकि ये आपकी सेहत का सवाल है। इसी खास जानकारी के साथ चाहते हैं आपसे इजाज़त। बहुत जल्द मिलेंगे कुछ ऐसी ही बेहतरीन जानकारियों के साथ। फिलहाल अभी के लिए बोल्ड स्काई में बस इतना ही।